أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون اور جان رکھو کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے درمیان موجود ہے. اگر وہ بہت ساری باتوں میں تمہاری اطاعت کرے تو تم مشکل میں پڑ جاؤ گے, لیکن اللہ تعالی نے تمہارے لیے ایمان کو محبوب بنا دیا اور اسے تمہارے دلوں میں مزین کر دیا, اور کفر, فسق اور گناہ سے تمہیں نفرت دلا دی. یہی لوگ سیدھے راستے والے ہیں. اللہ تعالیٰ کی طرف سے فضل اور احسان کے طور پر, اور اللہ جاننے والا حکمت والا ہے. اگر مومنوں کی دو جماعتیں آپس میں لڑ جائیں تو ان کے درمیان صلح کروا دو. اگر ان میں سے ایک دوسرے پر زیادتی کرے تو تم اس جماعت سے لڑو جو زیادتی کرنے والی ہے, یہاں تک کہ وہ اللہ کے حکم کی طرف لوٹ آئے. اگر وہ اللہ کے حکم کی طرف لوٹ آتی ہے تو دونوں کے درمیان عدل کے ساتھ اصلاح کر دو اور انصاف سے کام لو. بلا شبہ اللہ تعالی انصاف کرنے والوں کو پسند فرماتا ہے. مومن آپس میں بھائی بھائی ہیں تو اپنے بھائیوں کے درمیان اصلاح کر دو اور اللہ سے ڈرو تاکہ تم پر رحم کیا جائے. سورۃ الحجرات کی آیت 7-10 کا ترجمہ کیا گیا. پہلی آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم میں اللہ کی رسول موجود ہے, یہ بات تم جان لو. مفسرین کہتے ہیں کہ یہ بات تو سبھی جانتے تھے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہیں, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد کتاب و سنت موجود ہے, آپ کی سنت موجود ہے, تو پھر یہ کہنے کی کیا ضرورت ہے کہ موجود ہے, جان لو. تو یہ تاکید کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ کہتے ہیں کہ یہ کہنے کی اور تاکید کرنے کی ضرورت اس لیے ہے کہ جو شخص اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد قرآن و سنت کی موجودگی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یا کتاب و سنت کو اپنا حاکم نہیں بناتا ہے اور ان کی اطاعت نہیں کرتا, بلکہ اپنے کہے کے مطابق چلتا ہے اور اپنی رائے
अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात के मुकाबले में या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुकाबले में ऊपर उठानी चाहता है तो दरअसल वो जाहिल है और इस बात से बेखबर है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मौजूद है। अगर वो वाकईतन जानता होता तो फिर इस किस्म की हरकत नहीं करता। तो ये हरकत जो है ना, ये इस बात का ऐलान है कि इसको मालूम नहीं तो इसको मालूम कराना है कि जान लो, तुम्हें इल्म होना चाहिए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे दरमियान मौजूद हैं। का लो युतीउकुम फी कतीरिम मिनल अम्र, अगर बहुत सारी बातों में वो तुम्हारी बात मान ले तो फिर तो तुम मशक्क़त और मुश्किल में पड़ जाओगे। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी बात मनवाने के चक्कर में मत पड़ो, बल्कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात मानो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात मानोगे तो मशक्क़त से, परेशानी से बच जाओगे, इसलिए कि आप अपनी ख्वाहिश नफ्स से कोई बात नहीं कहते, कोई फ़ैसला नहीं करते, अल्लाह के हुक्म से वही की रोशनी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात होती है। तो अल्लाह भी मेहरबान है और ख़ुद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में कुरान करीम ने कहा, अज़ीज़ुन अलैहिमा अनितुम, तुम्हें जो चीज़ मशक्क़त में डाले वो बातें और वो चीज़ें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर गिरा है, भारी है। और हरीसुन अलैकुम, तुम्हारे सिलसिले में बड़े हरीस हैं और मोमिनों पर बड़े मेहरबान, बिल मोमिनीन रऊफुर रहीम, मेहरबान है और रहम दिल हैं। तो अल्लाह भी मेहरबान है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी सरापर रहमत है, कोई भी फैसला करेंगे तो तुम्हारे लिए उसमें भलाई होगी, खुद तुम जो फैसला करोगे उसमें मशक्क़तें तुम्हारे लिए होंगी। क्यों? एक बात तो ये कि हर एक की अपनी राय होगी तो किसकी किसकी बात मानेंगे, तो ये इख्तलाफ की जड़ और मुसीबत और परेशानी का सबब। और दूसरी बात यह है कि जो बातें आएंगी तुम्हारी तरफ से तो तुम्हारे अपने माहौल अपनी सोच के मुताबिक होने वाली है ना, और तुम्हारा इल्म भी कामिल नहीं है, नाकिस है। तो अपने जज्बात की बुनियाद पर बात करोगे और अपनी कम इल्मी की बुनियाद पर बात करोगे तो जाहिर सी बात है कि उसका फ़ायदा अच्छा होने वाला नहीं है। तो अपने आप को हवाले कर दो। कहा अल्लाह ने कतीर मिन अल-अमर, बहुत सारी बातों में, तो कुछ बातों में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारी बात मान लेते हैं, तो मानते थे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तदबीरी उमूर से मुतालिक बातें कई मौक़ों पर मशवरा दिया सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु ताला अलैहिम अजमईन ने, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके मशवरे को कबूल किया है। तो शरीयत के उमूर में मशवरे की हैसियत नहीं दूसरों की, लेकिन तदबीरी जो उमूर है जिनमें गौर व फिक्र करने की ज़रूरत पड़ती है उनमें मशवरे मानते थे और अल्लाह ताला ने मशवरा करने को कहा भी, वशाविरहुम फिल अम्र, मशवरा कीजिए उमूर के सिलसिले में, लेकिन मशवरा देना काम है तुम्हारा, मनवाना काम नहीं है। इसलिए तुम्हारी तरफ से इसरार नहीं होना चाहिए कि नहीं हमने कहा है तो बस इसको माना ही जाए, मानना या नहीं मानना ये रसूल का काम है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कहा अल्लाह ने फ़ैदा अज़म फतवक्कल अलल्लाह, जब आप अज़म कर लेंगे तो फिर अल्लाह पर भरोसा कीजिए। तो फैसला और अज़म करने का इख्तियार किसके पास है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास है। अल्लाह ने कहा वलाकिन्नल्लाह हब्बब इलैकुमुल ईमान, लेकिन अल्लाह ने तुम्हारे लिए ईमान को महबूब बना दिया है। तो ईमान की मोहब्बत तुम्हारी रगो पे में बस गई है, तुम ईमान से मोहब्बत करने वाले हो गए हो, ये अल्लाह ने तुम्हारे साथ किया है। और कहा वज़य्यनहु फी क़ुलूबिकुम, और तुम्हारे दिलों में ईमान को जीनत दे दी है, खूबसूरत बना दिया है। तो तुम्हारे दिल में बस ईमान ही बसता है और खूबसूरत अंदाज में बसता है। तो ईमान से मुराद क्या है? उलमा कहते हैं कि इताअत है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है। और इताअत किस चीज़ का नाम है या ईमान किस चीज़ का नाम है? तो तीन चीज़ों का नाम है, दिल से तस्दीक करना, जुबान से इकरार करना, और अमल से जो कुछ माना है और कहा है उसके मुताबिक करके दिखलाना। तो ये तीनों चीज़ें दाखिल हैं इसमें। और आप आगे देखेंगे कि यहाँ ईमान की बात की गई तो सिर्फ ईमान का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया, तो ईमान का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया, लेकिन आगे अल्लाह ने नफरत दिलाने वाली बातों का जिक्र किया तो तीन चीज़ों का जिक्र किया। कहा वकर रहा इलैकुमुल कुफ्र, कुफ्र की नफरत डाल दी, वल फुसूक, फिस्क की नफरत डाल दी, वल इसयान, और नाफरमानी की भी
मासियत की भी नफरत डाल दी। तो ये तीन अलग अलग चीजें जिक्र की है, तो कहा कि छोटी बड़ी जितनी बुराइयां होती है ना, सबसे नफरत, सबसे तो कुफर बड़ी चीज है, जानते हैं क्या है। और कुफर का लफ्ज आम है तो छोटी चीजें भी आएंगी, लेकिन फिस्क को अलग से जिक्र किया और मासियत को अलग से जिक्र किया, तो इसका मतलब भी कि नहीं, कुफर से मुराद बड़ा ही है, बड़ा जिसको हम समझते हैं वाकयातन कुफर। तो कुफर से भी नफरत दिला दी, फिस्क से भी। इमाम राज़ी रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से लिखा कि कुफर से मुराद क्या है, दिल से मुतल्लिक जो चीजें होती हैं, है ना, इनकार। और ये जो फिस्क की बात है उसका ताल्लुक इकरार से जुबान के, और एसियान मतलब अमली जो कोताहियां होती है वो। तो सारी कोताहियों से अल्लाह ने क्या कर दिया, तुम्हारे सीने को पाक कर दिया और नफरत दिला दी। और बात उलमा ने लिखा है कि कुफर से मुराद कुफर है, यानी इनकार कर देना, और फिस्क से मुराद कबायर है, बड़े गुना, बहुत बड़े गुना, और इसियान से मुराद छोटे गुना, छोटे मतलब बिल्कुल छोटा नहीं, जिसको सिगार असगर कहते हैं वो नहीं, यानी कबाय अकबर के मुकाबले में कबायर। तो तीनों किस्म के गुनाहों से अल्लाह ने क्या किया, दिल को साफ कर दिया, नफरत दिला दी, दूरी पैदा कर दी। और फिर अल्लाह ने कहा उलाइका हुमुर राशिदून, यही लोग नेक लोग हैं, सीधे हैं, सीधे रास्ते पर चलने वाले। उलमा कहते हैं कि सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन के मकाम और मर्तबे को यहाँ बड़े वाज़े लफ्ज़ों में, वाज़े अंदाज में अल्लाह ताला ने उजागर फरमा दिया। पहले कहा कि ये करने वाले हैं, और फिर फैसला कुन अंदाज में अल्लाह ने कहा कि नहीं, ये सीधे लोग हैं, सीधे। तो ये सीधे लोग थे, किसने कहा है, अल्लाह ने कहा है, अल्लाह ने कहा फ़ज़लम मिनल्लाहि व निअमा। तो ये सीधे लोग हैं, ये किसकी तरफ से, ये अल्लाह की तरफ से फ़ज़ल और एहसान के तौर पर है। और कब अल्लाह अलीम हकीम, ये असल बात है कि अल्लाह कौन है। तो अल्लाह जज्बात की बुनियाद पर फैसला करने वाला नहीं है, और अल्लाह जाहिर की बुनियाद पर फैसला करने वाला नहीं है कि जुब्बो दस्तार पहन रखा है धोखा वो खा जाएगा नऊज़ु बिल्लाह, है ना, और जाहिरी शक्ल सूरत और शबाहत को देखकर फैसला करेगा, नहीं, बहुत अच्छा आदमी दिख रहा, बहुत अच्छे लोग हैं, तो ऐसा फैसला करने वाला नहीं है वो जानने वाला है, जानता किस चीज को है, तो बाहर ही को नहीं बल्कि अंदर को भी वो जानता है। तो अंदर की बुनियाद पर ये फैसला है, तो जाना उसने कि ये अहलियत रखने वाले लोग हैं, इस्तेदाद रखने वाले लोग हैं, काबिलियत रखने वाले हैं, इसलिए अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत के लिए इनको मुंतखब फरमाया, और कहा कि हकीम भी है वो, तो उसका कोई काम हिकमत से खाली नहीं होता है, तो अपनी हिकमत की बुनियाद पर इनका इंतखाब उसने किया है। तो अल्लाह का ये कि ये इंतखाब है, और हमको ये कहने की जरूरत नहीं कि हुस्न इंतखाब या हुस्न इंतखाब, क्यों, इसलिए कि अल्लाह के साथ जोड़ने की जरूरत ही नहीं है, वो तो सरापा हुस्न है, तो उसका कोई सा भी इंतखाब क्या है, हुस्न ही होगा। तो जो अल्लाह के इस इंतखाब से राजी नहीं हो, अब उनके सिलसिले में कहना क्या है, तो कुछ कहने की जरूरत नहीं है, कुरान करीम बहुत कुछ कह गया है, वो आईना दिखाने के लिए काफी है। मोटे तौर पर हमारा जो सीना है ना, तो जिनके सीनों को अल्लाह ने ईमान से भर दिया, और जिनके सीनों को अल्लाह ताला ने कुफर इसियान और फुसूक से पाक कर दिया, नफरत दिला दी, उनके लिए हमारे सीनों में कुशादगी होनी चाहिए, और उनके उनकी तरफ से हमारे सीने में क्या किसी किस्म का कीना कपट खोट की बात, नफरत की बात नहीं होनी चाहिए, यही हमारे लिए काफ़ी है। तो साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाहु अन्हु कहते हैं कि तीन किस्म के ग्रोह का जिक्र है, माजरीन है, इन्होंने छोड़ा अपने घर को बार को, सब कुछ उठा दिया। दूसरी किस्म के लोग वो हैं कि जिन्होंने इनको पनाह दिया, अल्लाह ने दोनों की तारीफ की। और फिर तीसरी किस्म का जिक्र किया कि वल्लदीना जाऊ मिन बादिहिम यकूलून, और जो लोग इनके बाद आएंगे वो कहेंगे रब्बना अग़फिर लना, ए हमारे रब हमको भी बख्श दे, वल इख़वानिल्लदीना सबक़ूना बिल ईमान, और जो ईमान में हमसे आगे चले गए सबकत कर गए उनको भी बख्श दे, वला तजअल फी कुलूबिना गिल्लन लिल्लदीना आमनु, और जो लोग ईमान वाले थे ना उनकी तरफ से हमारे सीनों में खोट और दिल में कोई किसी किस्म का कपट ना रहे, ना रहे। का रब्बना
اے پروردگار ہمیں بخش دے، تو رحم کرنے والا ہے، مہربان ہے۔ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ مہاجرین میں سے تو ہو نہیں سکتے، وہ چلا گیا دور، اور انصار کا کردار بھی تم اپنا نہیں سکتے، تو کیا رہ گیا تمہارے لیے؟ تو اس تیسرے گروہ میں سے ہو جاؤ، ان کے حق میں اچھے الفاظ استعمال کرو، ان کے لیے دعائیں خیر کرو، اللہ سے اس بات کی حفاظت طلب کرو کہ سینے میں ان کی طرف سے کسی قسم کی بدگمانی پیدا نہیں ہو۔ بدگمانی ہوئی تو پھر انجام اچھا ہونے والا نہیں ہے۔ جنہوں نے ذرا سی بھی چوک کی ہے نا، آپ تاریخ کا مطالعہ کریں گے، وہ کہاں سے کہاں چلے گئے ہیں۔ اللہ سے دعا کی باتوں کو سمجھنے اس کام لینے کی توفیق مت فرمائے۔ آمین۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔